बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। सबसे पहले इस बाइक के इंजन की आवाज़ सुने। अब इस इंजन में इस वक्त बहुत ज़्यादा आवाज़ पैदा हो रही है। आवाज़ है बेसिकली किस चीज़ की? राइडर बाइक में एक इशू होता है, अक्सर औक़ात उसके मैग्नेट की पत्ती जो है कॉइल के साथ टच होती हैं, तब भी आवाज़ आती है। और सेकेंडली टाइमिंग चैन वगैरह का तो एक कॉमन सा प्रॉब्लम होता है, जो नॉर्मली जितनी भी टाइमिंग चैन वाली बाइक्स होती हैं, अगर आप ऑयल वक्त पे तब्दील नहीं करवाते तो उनमें ये प्रॉब्लम आ जाता है। तो इस वक्त इसकी टाइमिंग चैन की भी आवाज़ मुझे फ़ील हो रही है और साथ में मुझे डाउट है कि इसका जो मैग्नेट का इशू है, मैग्नेट की पत्ती जो है वो भी कॉइल के साथ टच हो रही है। अब इन दोनों चीज़ों को हमने कैसे ठीक करना है, सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले तो हम इसकी टाइमिंग चैन केस खोल के टाइमिंग चैन की लूजिंग चेक करते हैं, क्या टाइमिंग चैन लूज़ है। इस वक्त अगर आपको नज़र आ रही है तो इसकी टाइमिंग चैन जो है वो बहुत ज़्यादा लूज़ है, जो कि इस बात का इंडिकेशन है कि जो आवाज़ है वो टाइमिंग चैन की भी है। बाकी मैग्नेट खोल के इसकी पत्तियाँ जो हैं वो भी चेक कर लेते हैं, हो सकता है पत्तियाँ ठीक भी हों, हो सकता है आवाज़ भी कर रही हो। अब मैग्नेट के अंदर यहाँ पे आपको निशान नज़र आ रहा होगा। अक्सर औक़ात मैग्नेट की ये जो पत्तियाँ होती हैं ये लूज़ हो जाती हैं और ये कॉइल के साथ टच होती है और तब आवाज़ पैदा होती है। इसका हल यही है कि इपॉक्सी मैजिक के साथ इसको आप अच्छे तरीके से कवर कर सकते हैं। ये इसकी बड़ी गोट भी डैमेज है, प्लस ये इसकी टाइमिंग चैन है, ये भी फुल डैमेज है। जब भी किसी भी बाइक की टाइमिंग चैन रिप्लेस की जाती है तो मैग्नेट और सील छल्ले जो हैं उसको भी ज़रूर रिप्लेस करने चाहिए। तो पहले वाले मैग्नेट सील छल्ले हमने निकाल के इस सारे एरिए को अच्छी तरह वॉश कर लेना है। अब पुरानी टाइमिंग चैन को हम न्यू टाइमिंग चैन के साथ कंपेयर करते हैं और आपको फ़र्क जो है वो दिखाते हैं। जो न्यू टाइमिंग चैन है वो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टाइट है, और जो पुरानी टाइमिंग चैन है वो काफ़ी सारी लूज़ हो चुकी है। ये इसलिए लूज़ हुई है कि इसके अंदर ये जो लिंक्स होते हैं ये घिस जाते हैं और इसकी वजह से चैन जो है वो ढीली हो जाती है। जैसा कि चैन स्प्रॉकेट किट में भी यही प्रॉब्लम होता है, तो इसके भी लिंक जो हैं वो घिस जाते हैं और चैन जो है वो लूज़ हो जाती है और चैन को एडजस्ट किया जाता है। लेकिन टाइमिंग चैन को एडजस्ट करने के लिए टाइमिंग एडजस्टर लगा होता है, ये इसको ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर देता है। जब इसको एडजस्ट करने की कैपेसिटी ख़त्म हो जाती है तो फिर हमें टाइमिंग चैन जो है वो रिप्लेस करनी पड़ती है। तो अब न्यू टाइमिंग चैन जो है हम फिट करने जा रहे हैं। CD100 में 84 लिंक की टाइमिंग चैन डलती है और इसके अंदर जो हम गोट्स फिट कर रहे हैं वो है क्रॉनली फान कंपनी के, बड़ा गोट भी और छोटा गोट भी। इसकी एक ख़ास बात यह है कि इसके अंदर जो है वो बुश जो है वो लोहे का नहीं है। अक्सर औक़ात लोहे का बुश होता है और वो जो टाइमिंग चैन है वो आवाज़ करती है, लेकिन इसके अंदर रबड़ का बुश है। इसकी वजह से इसके अंदर आवाज़ का प्रॉब्लम नहीं होता, इसीलिए हम क्रॉनली फान कंपनी की रूलर गोट सेट जो है वो फ़िट करने जा रहे हैं। इसमें दोनों गोटें होती हैं, छोटी भी और बड़ी भी। सबसे पहले आपने बड़ी गोट को फिट करना है। उसको फिट करने के बाद उसका बोल्ट जो है वो ज़रूर लगाना है और बोल्ट के अंदर एक सिल्वर की वार्शल होना भी ज़रूरी है। उसके बाद बोल्ट को आपने प्रॉपर टाइट कर देना है। बड़ी गोट लगाने के बाद आपने छोटी गोट लगानी है, फिर टेंशनर रॉड लगाना है और टेंशनर रॉड का जो स्प्रिंग है वो नरम होना चाहिए, टाइट नहीं होना चाहिए। अगर टाइट स्प्रिंग होगा तो टाइमिंग चैन जो है वो शुकर की आवाज़ पैदा करेगी। उसके बाद मैग्नेट और सील छल्ले जो हैं वो आपने न्यू फिट करने हैं। उसके बाद आपने सर्किट प्लेट लगा के सर्किट प्लेट के 2 स्क्रू होते हैं, दोनों को 1 बाय 1 टाइट कर देना है। उसके बाद मैग्नेट लगाना है। मैग्नेट लगाने के बाद मैग्नेट का जो नट होता है उसको आपने अच्छे से टाइट कर देना है। इसके मैग्नेट के अंदर आप मैजिक भी लगा सकते हैं, इपॉक्सी और एल्फी के साथ भी आप रिकवर कर सकते हैं आर्जी तौर पे। उसके बाद टाइमिंग फिट करने से पहले हेड केम जो है वो बिल्कुल फ्री हालत में होनी चाहिए। फिर आपने इसकी स्प्रॉकेट जो है फ्रंट वाली वो फिट करनी है और स्प्रॉकेट के ऊपर जो है एक मार्क होता है हेड केस के मार्क के बराबर रखना है, जो कि आगे चल के हम आपको दिखाते हैं।
मैग्नेट के ऊपर भी एक मार्क होता है, टी का मार्क होता है, उसको आपने इंजन केस के ऊपर जो मार्क है उसके बराबर रख के टाइमिंग को एडजस्ट करेंगे तो टाइमिंग जो है वो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं मैग्नेट के ऊपर ये टी का मार्क है जो कि इंजन केस के मार्क के बराबर होना चाहिए, उसके बाद स्प्रॉकेट के ऊपर जो मार्क है, हेड के ऊपर जो मार्क है उसके बराबर होना चाहिए। इस तरह टाइमिंग जो है वो बिल्कुल परफेक्ट एडजस्ट हो जाएगी। टाइमिंग के दोनों बोल्ट जो हैं टाइमिंग स्प्रॉकेट के वो अच्छी तरह लगाने के बाद आपने अच्छे से टाइट कर देने हैं। उसके बाद एक बार फिर आपने टाइमिंग को दोबारा से चेक कर लेना है और टैपर्स की एडजस्टमेंट भी करनी चाहिए टाइमिंग चैन फिट करने के बाद। और उसके बाद हेड के केस वगैरह जो है आपने लगा देने हैं और फिर हम आपको स्टार्ट करने के बाद इसका जो साउंड है वो भी चेक करवाएंगे। हेड केस का जैन जो है वो ख़राब था इसलिए हमने उसको रिप्लेस कर दिया है। टाइमिंग चैन की जो नॉइज़ थी वो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुकी है। अभी इंजन में टाइमिंग चैन की कोई किसी किस्म की नॉइज़ नहीं है। मैग्नेट की आवाज़ थी वो भी क्लियर हो चुकी है। बाकी इंजन क्योंकि पुराना है थोड़ी बहुत और भी नॉइज़ इंजन के अंदर मौजूद हैं। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।